अब मार्केट में आ गए हैं, देख रहे हैं यहाँ पे थोड़ा बिरयानी मिलता है, देखते हैं मिल जाएगा तो खा के चलेंगे। चारों का इस तो देख सकते हैं, यहाँ पे हमने बिरयानी ले लिया है, खा के बताते हैं कैसे टेस्ट है। चलो गाइस, तो यहाँ से हम बिरयानी खा के निकल चुके हैं। देखिए आप बिरयानी खाए हैं, अच्छा है। अब यहाँ से चलेंगे मार्केट में, घूमेंगे पूरा।